guess what useful and cute purchases I made from idealancy.pk. सबसे पहले I got this jewelry organizer. अच्छा मुझे ना ये काफी अरसे से चाहिए था एंड फाइनली आई गॉट इट। इसमें आप अपनी मर्जी से स्पेस बना सकते हो और आपकी ज्वेलरी मिक्सड अप भी नहीं होगी। और अगला मैंने कॉफी के लिए ये क्यूट सा ग्लास ऑर्डर किया है क्योंकि ये इंटरनेट पे हर जगह था तो मंगवाना तो बनता ही था। अच्छा ये कुछ चीजें तो मैंने ऑर्डर की हैं मगर आपको इनके पेज पे हर तरह का यूजफुल गैजेट मिल जाएगा। सो मस्ट चेक आउट देयर वेबसाइट। अच्छा मैं अब आपको ज्वेलरी ऑर्गेनाइज करके दिखाती हूँ। पहले तो मेरी ज्वेलरी इतनी मेस्ड अप हो जाती थी मगर अब इस ऑर्गेनाइजर से ना मेरी जिंदगी आसान हो गई। एंड लुक अरेंज करके कितना अच्छा लग रहा है। अच्छा ये दो चीजें थी जो मैंने आपको दिखानी थी। आई होप यू गाइस लाइक इट एंड डोंट फॉरगेट टू विजिट देयर वेबसाइट।